أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا سونے والے رب کو راضی کر کے سو کیا خبر اٹھے نہ اٹھے صبح کو اور کیا خبر کہ تیری صبح ہو بھی ہو نہیں کہیں صبحوں میں ہو زیر زمین اور تو خوشی کے پھول لے گا کب تلک تو یہاں زندہ رہے گا کب تلک اور بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار تو اچانک موت کا ہوگا شکار ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ جل شانہ دی ذاتی اقدس واسطے ہے درود و سلام آقا کائنات سید الاولین والآخرین امام اعظم امام کائنات امام المرسلین امام المجاہدین سیدنا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذاتی اقدس واسطے ہے اللہ رب العزت دا بڑا نہایت ہی فضل و کرم ہے اس خالق مالک بڑی توفیق خاص نال آج دی اس خطبہ جمعہ المبارک اندر حاضر ہوئے ہیں دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت ساڈی آج دی شہادی نو اپنی بارگاہ دے اندر قبول منظور فرمائے موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس حقیقت نو نہ صرف مسلمان مندے بلکہ دنیا کائنات دا ہر شخص وہ چاہے یہودی ہوئے نصرانی ہوئے ہندو مذہب نال تعلق رکھن والا ہو ہر بندہ اس بات نو تسلیم ضرور کرے گا کہ یار ایک نہ ایک دن مرنا ضرور ہے مرن اندر کسے دا اختلاف نہیں البتہ قبر دے معاملات اندر اختلاف ہے لیکن دنیا کائنات دا ہر بندہ اس بات کو تسلیم کرے گا کہ مرنا برحق ہے اور اللہ رب العزت کا فرمان ہے کل نفس ذائقۃ الموت فرمایا ہر چیز نے فنا ہو جائے ہر چیز نے موت دا ذائقہ چکھنے چکھے
اور دوسرے مقام سے فرمایا کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، فرمایا پوری دنیا فنا ہو جائے گی صرف صرف رب کائنات دی ذات ہمیشہ باقی رہے گی۔ تو میرے محترم بھائیو، جس وقت یہ بات کنفرم ہے کہ اسی مرنا ہے، مرنا برحق ہے اور ساڈا ایمان ہے، اہل ایمان دا مسلمان دا ایمان ہے جس طرح مرنا برا حق ہے، بالکل اسی طرح قبر اندر جانا بھی، قبر اندر جانا بھی برا حق ہے، قبر دے معاملات بھی برا حق ہے۔ تو کیوں نہ سی دنیا تے رہندے ہوئے ایسے اعمال کر دے، اسی ایسیاں نیکیاں کر جائیے کسی قبر اندر لیٹے ہوئے رب کائنات ساڑیاں نیکیاں دیکھ کے ساڑی قبر نو روشن فرما۔ تین عمل ایسے کہ جنہ دا اجر و ثواب اللہ تعالی قیامت تک دین دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله، فرمایا جس وقت بندہ فوت ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے، قبر اندر چلا جاتا ہے، سارے معاملات ختم کر، سارا سلسلہ نیکیوں کا ختم ہو جاتا ہے، الا من ثلاثہ، لیکن تین نیکیاں ایسیاں نے جنہاں دا اجر و ثواب اللہ قیامت تک دیندے۔ ان تین اعمال دا، تین نیکیاں دا بڑا مختصر انداز نال میں انشاءاللہ تذکرہ کراں، اور انشاءاللہ آج دی خطبہ جمعۃ المبارک اندر اس بات کو کنفرم کیتا جائے گا کہ اس سال ثواب کیا ہے۔ اگر کوئی فوت ہو جائے، میں بھی اس دنیا تو جانا ہے، تسی بھی اس دنیا تو جانا ہے، تو ساڈے مرن تو بعد ساڑیاں کیڑیاں کیڑیاں نیکیاں جنہاں دا سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ آئیے ذرا غور کیجیے، توجہ کیجیے، میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ رب العزت میرے سمے سے انصار میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تھوڑی بیس میرے اور تساں دے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خالق کائنات دا قرآن بیان کر دے۔ اللہ فرمان دینے المال والبنون زینۃ الحیات دنیا، فرمایا کائنات دے لوگو یہ دنیا دا مال درہم دینا ڈالر دے پون دے روپیہ پیسہ، ول بنونا اور فرمایا تو ہاڈے بیٹے زینت الحیات دنیا، فرمایا دنیا دی سیب و زینت دے دنیا دا معلومتا ہے، یہ اتنی دیر تک تو ہاڈے کم آ سکدے نے جتنی دیر تک تو ہاڈی صاف چلدی نہیں، تو ہاڈا سا جس وقت بند ہو جانا ہے زندگی ختم ہو جانی ہے، رابطی دی وقار پھر دنیا دا مال تواڈے کم نہیں آنا، دنیا دا کوئی بندہ تواڈے کم نہیں آنا، بندہ دنیا تے لکھاں تے کروڑاں روپیہ لگا کر کے دنیا دے اندر آسائش حاصل کر سکتا، بند کمرے اندر بندہ اسی دا اہتمام کر سکتے، راتی دیوا کر بندہ دنیا تے آرام واسطے بڑا بڑا کچھ کر سکتا ہے، لیکن لکھ روپیہ لگا کر کے بندہ قبر دے اندر اسی لگوا سکتا، قبر اندر دا کوئی معاملہ نہیں کر سکتا، قبر اندر معاملہ کن دا کوئی گا۔ فرمایا والباقیات الصالحات، فرمایا کائنات دے لوگوں قبر دے اندر اللہ نے جڑا معاملہ کرنا ہے، تہاڈیاں فجراں پڑھن دا معاملہ
मुकाबला करना है। थोड़िया नेकियां पढ़न अल्लाह ताला ने मुकाबला करना है। खबर अंदर करार मिलना है फजर पढ़ के, खबर अंदर करार मिलना है मेरे पैगंबर दी सेवा करके। कलमे जनाब खबर दे अंदर करार मिलना है मेरे पैगंबर दी शरीयत ते अमल करके। वल बाकियात सालिहात फरमाया तुहाडियां मलोकां मान के जेड़े तुसी चंगे ते अच्छे अमल कर जाओगे। विश्वास मेरे मोहतरम भाइयो आ जाओ रब्बे कायनात दे दरबार ला जाओ। ये दुनिया दा मालूम मजा ते दुनिया दी आसाइश ते दुनिया दा डालर ते जनाब रुपया पैसा जीनत लहयात दुनिया। ये दुनिया दी जीबो जीनत ते दुनिया दा मालूम मजा है। इना सारियां चीजां तो मुंह मोड़ करके आ जाइए रब्बे कायनात दे धर पर ला जाइए। एक रब दे सामने अपनी जबीने नियाज झुका दीजिए, अच्छे अमाल कीजिए। बल बाकियात सालिहात अच्छे अमाल काम मान वाले ने। अल्लाहु अकबर अल्लाह आहुन रब दे दर ते सर नूं झुका पीछे कम नहीं आउणी तेरी इल्तिजा। आहुन रब दे दर ते तर्जमा कर रहा आहुन रब दे दर ते सर नूं झुका पीछे कम नहीं आउणी तेरी इल्तिजा। आहुन रब दे दर ते ए बंगले जमीना ते गड़िया न हो सन, ए बंगले जमीना ते गड़िया न हो सन। ते जेबा कफन नाल लगिया न हो सन, तेरे बैंक बैलास न कर सन वफा पीछे कम नहीं आउणी तेरी इल्तिजा। आहुन रब दे दर ते न दुनिया नु समझी हमेशा दमे बंदे समझदे ने असी सदा बहार इत्थे रहणे। मस्कीना दा हक मार जांदे ने, यतीमां दा हक मार करके समझदे ने असी कब्र अंदर नहीं जाना, असी महशर अंदर नहीं जाना। ओ मेरे मुहतरम भाइयो मेरा अज दा पैगाम क्या है, सियालकोट तो आने वाले फकीर दा पैगाम क्या है कि ए अनमोल वेला एवें ना लंघा पीछे कम नहीं आउणी तेरी इल्तिजा। आहुन रब दे दर ते अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो करना खराबते दीवाकार मेरे मोहतरम भाई बात कन्फर्म हो गई के मरना मरना बरहक है। बोलो मरना बरहाका। फिर क्यों ना से अमल कर जाइए, किसी दुनिया तो चले जाइए। अल्लाह ताला साडी कब्र अंदर एसी लगवा देवे, अल्लाह ताला साडी कब्र नु रोशन कर देवे। तिन अमल असने गौर कीजिए तवज्जो कीजिए। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो करना हजरत जी दीवाकार मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने इल्ला मिन सलासा। फरमाया तिन जड़ा बंदा दुनिया ते तीन अमल कर गया अल्लाह उस बंदे दी कबर नु रोशन कर देंदे ने, अल्लाह उस बंदे दी कबर नु करार पहुंचा देंदे ने। सब तो पहले नंबर ते मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने मेनु सादा पतिन जारिया। सब तो पहले नंबर ते सदका जारिया है, राती दीवाकार सदका जारिया दा मानना क्या है। सदकाए जारिया किनों क्या जानता है, सदकाए जारिया दमा नहीं वे
बंदा दुनिया ते अल्लाह दा घर तामीर करवा जाए, बंदा दुनिया ते मसाजत ते मदारस तामीर करवा जाए, राजी दीवार मेरा ईमान ते मेरा यकीन है, मस्जिद अल्लाह दे घर कयामत तक आबाद रहेंगे। ते जेड़ा बंदा अल्लाह दा घर मस्जिद तामीर करवा जाएगा, रब्बे कायनात उस बंदे दी कब्र नु कयामत तक रोशन फरमा देंगे। अल्लाहु अकबर। अल्लाह सब तो बेहतरीन सदका जारिया मसाजद ने, सब तो बेहतरीन सदका जारिया मदारस ने, जिन मदारस के अंदर तुलाबा इकराम तालीम हासिल करते ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह मैं मोहब्बत का पैगाम देना चाहवांगा, मैं उल्फत दी चाहत का पैगाम देना चाहना वा, कि जेड़े बंदे अपने बाप के मरम से, जेड़े बंदे अपने करीब रिश्तेदार के मरम से दस दस के लोगों खिलाफ देते नहीं, लेकिन मस्जिद अंदर जावन नहीं करते, मदारस अंदर जावन नहीं करते। बंदिया तुझ नाम लोगों को खिलाता तो लोगों को पिलाता पिया है, ऐसे काम पिया करना है जेड़े काम मेरे पैगंबर की सुन्नत तो साबित कोई नहीं, जेड़े काम मेरे पैगंबर के सहाबा के तरीके के मुताबिक नहीं, ऐसे अमाल पिया करना है, ऐसे नुस्खे इस्तेमाल पिया करना है कि जेड़े मेरे पैगंबर के तरीके तो हट के नहीं। आदा आदा फकीर जिन मोहब्बत का पैगाम देना चाहता है, अगर तू जानना है दुनिया को जामे ते कबर तेरी रोशन कर दी जाए, अगर तू जानना है तेरा बाबा दुनिया तो चला गया है, तेरा बाप दुनिया तो चला गया है, ते अपने बाप दे नाम दा मुसाफर खाना बनवा दे, मस्जिद दा बुदुक खाना बनवा दे, मसाजद दा को कुछ काम करवा जा, मदारस दा काम करवा जा, मसाजद दे नाल मोहब्बत कीजिए, मदारस दे नाल मोहब्बत कीजिए। रात ते दी वकार दौर ऐसा आ चुकी है, लोग मस्जिद अंदर देना पसंद नहीं करते, मस्जिद दी हेल्प करना पसंद नहीं करते, मदारस अंदर देना पसंद नहीं करते, लखां ते करोड़ां रुपया अंदर खर्च कर देंगे ने, लेकर रब्बे कायनात के करम दे नाल साबर नहीं करते। ओ मेरे मुत्तरम भाईया, मेरे पैगंबर की सुन्नत पे अमल कर ले, मेरे नबी की सुन्नत है कि मेरे पैगंबर मसाजद दे नाल मोहब्बत करने वाले सन। अगर तुम मसाजद दे नाल जावन करेगा, एक ते मेरे नबी की सुन्नत जिंदा होएगी, जिस वक्त मेरे पैगंबर की सुन्नत जिंदा होएगी तेनू इनाम केड़ा मिलेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह आका दिया जिन्ने अपनाया सुनता जन्नत विच आका दे ओ नाल होवेगा। इसाले सवाब दा ए तरीका अपना, मिन सादा कतन जारिया कब्र ते खड़े होकर के एक कह देना, आज मैं अपने बाप की कब्र ते खड़े होके 100 दफा सूरह यासीन पढ़िए, मैं जनाब फलाम तस्बीहां 1000 मर्तबा पढ़िया ने, और तस्बीहां ते जनाब यासीन और जनाब सूरह ते अमदाद कर लेना, और सालाना उर्स कर लेना, सात बाद जनाब लोगों बुला करके अपने घर के अंदर खत्म दिलवा लेना, ये कोई साले सवाब नहीं, ये मेरे नबी की सुन्नत तो हट के है। तुम मेरे नबी की सुन्नत पे अमल करेगा, अल्लाह तेरे प्यारे की बख्शिश भी करेगा, रब्बे कायनात कल कयामत वाले दिन तेरा साथ नबियों के नाल कर देवेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो करना हजरात दी दीवाकार, आका दिया जिन्ने अपनाया सुनता जन्नत विच आका दे ओ नाल होवेगा, साथ जिन्नो सोने दा नसीब हो गया, पढ़ायो दा रुतबा कमाल होवेगा, और सुन्नत रसूल नाल प्यार कर ले, सुन्नत रसूल नाल प्यार कर ले, प्यार नाल सीना ठंडा ठार कर ले, कौसर दा जाम तैनू मिले पीन नू पिलान वाला आमीना दा लाल होवेगा।
अल्लाह अकबर ना फरमाया मैं सादा पाती जा रही है। सब तो पहले नंबर तो सदका जा रही है और दूसरे नंबर से मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमाते ने औ इल्म युता फहु बिही इल्म फरमाया एक बंदे ने अल्लाह ने इल्म अता किया है अपने इल्म को अपने तक महदूद नहीं रखता अपने इल्म दे दरिया अपने भाइयों की सलाह कर जान वाला बंदा अपने इल्म दे दरिए लोगों को शैतान के रास्ते से हटा कर हमाम के रास्ते से लगा जान वाला बंदा रात दी वकार अल्लाह ने इल्म अता किया है। उलमाए कराम के बड़े बड़े बयान तकरीर के जुम्मे पढ़ता है अल्लाह ने नॉलेज दिता है अल्लाह ने इल्म दिता है अपना इल्म अपने तक महदूद नहीं रखता बल्कि अपने घर जा करके अपनी बीवी नु भी रब्बे कायनात दे दिन बल बुलांदा है अपने घर अंदर जा करके अपने बच्चियां नु भी रब्बे कायनात दी जन्नत दी पहचान करवांदा है अपने बच्चियां नु जन्नत दा शौक ते जहन्नम दा ख्वाब दिलांदा है। मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने नदर अल्लाह इमरन सामिया मकालती सामिया मकालती फहफिदा वबा वअब्दा इला मलम यस्मा फरमाया अल्लाह उस बंदे दे चेहर रोशन कर देवे के जिस बंदे ने मेरी हदीस नु सुनया है जिस बंदे ने मेरी हदीस नु याद कीता है ओदे मान नु समझदा है। फरमाया जड़ा बंदा मेरे पैगंबर दी हदीस नु सुनन वाला याद करन वाला ओदे मफहूम नु याद करन वाला इला मलम यस्मा कमा अब्दा का और फरमाया जिन्ना तक हदीस नहीं पहुंची फरमाया उन्ना तक हदीस पहुंचान वाला बंदा फरमाया मैं मोहम्मद दुआ प्या करना वा अल्लाह उस बंदे दे चेहरे नु तरोताजा रख दे। मेरे नबी ने दुआ की आज मेरे वास्ते कोई दुआ कर दे फलाल में दिन फलां के दाब दाबली तो हाडे वास्ते तोड़ा कोई मां बाप तो हाडे करीब रिश्तेदार के दाब दाबली बंदा कोई मशहूर आलम दिन दुआ कर दे फखर महसूस कर दे यार लाल में दीन ने फलां रब दे बली ने मेरे वास्ते दुआ की थी लेकिन उस बंदे दे मुकद्दर दा क्या कहना के जड़ा बंदा मेरे नबी दी हदीस नु सुन के लोगां तक पहुंचांदा है ते मेरे नबी ने उस बंदे नु दुआ दी मेरे नबी दी हदीस सुन के याद करके लोगों नु सुनाण वाला मेरे पैगंबर दी दुआ दा मिसदाक बन रिया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह तवज्जो करना हजरत जी दी वकार गौर करते जाना जरा स्वास्थ्य में मोहब्बत का पैगाम देना चाहूंगा अपने अजीजां अल्लाह दे दर पर ले करके आओ अपने प्यार अल्लाह ताला दे दर पर ले करके आओ लोगों नु दीन दी दावा दिया करो लोगों नु तौहीद दी दावा दिया करो अल्लाह जानता है आज साडा अखलाक ते किरदार इस कदर बदतर हो चुका है साडा अखलाक देख के लोग दीन तो ते दूर हुंदे ने लेकिन दीन दे करीब कोई नहीं आंदा कोई बंदा 6 महीनियां बाद अगर मस्जिद दे अंदर आ जाए असी कहने आ ओ तेरा मस्जिद दे अंदर की काम है। अल्लाहु अकबर अल्लाह आका फरमांदे ने औ इल्म युता फहु बिल्म फरमाया जड़ा बंदा अपने इल्म दे जरिए लोगों नु रब्बे कायनात दे दिन मन बुलांदा है लोगों तक इल्म पहुंचाने वाला बंदा रात दी वकार अल्लाह ताला ने दे अंदर सब तो पहले उलमाए कराम दा तذکرہ फरमाया है। अल्लाह फरमांदे ने यार फाइल्लाहु लदीना मनु वल्लजीना उतुल इल्म दरजा फरमाया अल्लाह
दर्जे बुलंद कर दे इलम वाले आंदे केड़े इलम वाले जड़े मंदा रस्यम दर्दो कमू रब्बे कायनात दे कुरान दा तर्जमा पढ़ांदे ने मेरे पैगंबर दा फरमान पढ़ांदे ने अल्लाहु अकबर लाल राती दी वकार इक मैं मोहब्बत दी गल करना चाहना इक मैं प्यार दी गल करना चाहना वा असी उलमा इकराम दा हक अदा नहीं कर सकदे असी किसे शेख उल हदीस साहिब दा हक अदा नहीं कर सकदे असी किसे खतीब दा हक अदा नहीं कर सकदे मैं रब्बे काबा दी कसम उठा के कहना कहंदे अल्लाह सोणिया इस आलम दीने हक दे कुरान ने ते आलम दीने सानू तौहीद वल बुलाया अल्लाह तेरे दीन वल लगाया अल्लाह सोणिया इस वक्त ने तेरा दीन साडे तक पहुंचाया है अल्लाह सोणिया तेरे दीन दी खिदमत करके चला गया ए तेरी सानू खदायत मिली ए तेरी सानू शैतान दा पता चलिया रहमान दा रस्ते दा पता चलिया अल्लाह सोणिया आज दुनिया तो जा रिया है जिना शुफा फगु फिर लगो जिना शुफा फगु फिर लगो अल्लाह सोनिया ईसा में दिन दी बख्श फरमा अल्लाह अकबर लगाए ना दिलोगो अल्लाह बख्श क्यों ना करे कि जिदे जनाद अंदर खदारा दी तदाद अंदर बंदे आंदे ने इस वक्त आ जाओ लोगों दी लोगों नु रब्बे कायनात दे दिन वल बुलाया करो तू जिस बंदे नु रब दे दिन में लगा देवेगा वो आप अमल करेगा वो आप जनाब दीन ते चलेगा अपनी औलाद नु रब्बे कायनात दे दिन वल चलाएगा तेरी कब्र नु अल्लाह ठंडा ते रोशन करता रहेगा जितनी देर तक तेरी नेकी दुनिया ते चलती रहेगी रब्बे कायनात कब्र दे अंदर तेनु करार पहुंचांदे रहेंगे मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने जड़ा बंदा किसी बंदे नु अल्लाह ताला दे दीन वल लै करके आंदा है हदायत दे रस्ते ते चला देंदा है सिरात मुस्तकीम ते चला देंदा है फरमाया बंदा ने क्या करदा है जड़ी जड़ी नेकी करता है अल्लाह ओदे बराबर उस बंदे नु सवाब देंदे ने जिस बंदे ने उनु रब्बे कायनात दे दर पर लगाया हुंदा है और फरमाया कायनात दे लोगो ऐसा बंदा जिस बंदे ने किसे बंदे नु रब्बे कायनात दे दीन दे रस्ते तो हटा करके रहमान दे रस्ते तो हटा करके सिरात मुस्तकीम तो हटा करके शैतान दे रस्ते ते लगा दिता मैं पैगाम दे मंगा अपने नौजवानों नु ऐ नौजवानो एक हदीस बिल्कुल तुहाडे ते फिट आंदी है तुसी बड़ा जनाब तुसी बड़ा शैतान दे रस्ते ते अपने यारां ते बेड़ियां नु लगांदे हो अल्लाह जानदा है साढ़े नौजवान की करते ने नवी फिल्म आईए जल्दी जल्दी अपने यार के घर अंदर चला जाता है यार अज रात फिल्म देखनी है बड़ी खेड से बड़ी मजेदार साढ़े नौजवान कहते ने गाना सुन ए फिल्म देख असि बुराई नु शेयर करने आ असि बुराई नु प्रमोट करने आ असि बुराई नु फिराव दी कोशिश करने आ असि किसे बंदे नु ए नहीं आख्या यार तू तो दाढ़ी रख ले यार तू तो पांच वक्त दा नमाजी बन जा साडा मेरी मिल्लत दा नौजवान आज दा नौजवान अपने यार नु ए नसीहत कदी नहीं करदा नजर आएगा कि तू जनाब नेकी दे रस्ते ते चल जा तू गाने ना सुन कल बल्कि आखेगा ए फिल्म मैं तेनु फ्री अंदर दे रहा ए गाने मैं तेनु फ्री अंदर डाउनलोड करके दे रहा घर जाकर देख रात तेरी वकार औ इल्म जो तफउ बिह इल्म भाई न काम मुसलमान हो आज साडे नौजवान इल्म नहीं बुराई पर वोट कर रहे नहीं कुरान नहीं बुराई पर वोट कर रहे नहीं रहमान दे रस्ते नहीं शैतान दे रस्ते पर वोट कर रहे नहीं खुदा अपनी सदा की दिए मैं रब्बे काबा की कसम उठा करके कहना वा अगर तू किसी बंदे नु नेकी की तरफ लगाएगा तो खुद नेकी करेगा तेनु सवाब मिलता रहेगा अगर तू बुराई दे रस्ते ते लगा देगा वो आप बुरा बनेगा ओदी नस्ल बुरी चलेगी कयामत तक तेरी कब्र भी अल्लाह ताला अजाब नाल भर देवेगा ओदी भी भर ऐ के साडी नौजवान ही फेसबुक ते
गाना अपलोड करके किस समय में खत्म हो जाएगा? नहीं खत्म, तू मर जाएगा, तेरियां नस्लां आकर के देख लियां। ऐ मेरे बाबे तेरे दादे तेरे परदादे ने गंदा गाना फेसबुक पे व्हाट्सएप पे शेयर किया, लाहौर अंदर हो गया, ओदे ओदे लोगों के सामने तरने ते मिंता की तिना यार मेरे बाप दे गाने नु शेयर ना कर। अल्लाह ने हिदायत में पांच वक्त का नमाज दिया, मेरे बाप दी जो बेहयाई मेरा बाप कर गया उन प्रमोट मत करे, लेकिन फिर रुक सकदी बुराई नहीं रुक सकदी जो मीडिया ते चल जांदा फिर रुक। इस वास्ते मेरे मुहतरम भाइयों मोबाइल चलान लगया मीडिया ते आन लगया इस बात दा फिक्र कीजिए, अपनी आखिरत दा बड़ा फिक्र कीजिए। तुहाडा इल्म तुहाडा अकाउंट है, फेसबुक दा अकाउंट ते तुहाडा बंद हो सकदा है, व्हाट्सएप दा ते अकाउंट बंद हो सकदा है, और जनाब हबीब बैंक ते नेशनल बैंक दा अकाउंट बंद हो सकदा है। लेकिन अगर तू सदका जारिया का अकाउंट खुलवा देगा, इल्मे नाफे का अकाउंट खुलवा देगा, एक कयामत तक चलता रहेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना कदरा जी दी वकार घर करते जाना तेरा लोगों दी सलाह करन वाले बन जाओ, लोगों नु रब कायनात दे रसे वल लगान वाले बन जाओ। तुहाडी वजह तो के बंदा रब दे दर तो दूर नहीं होना चाहिदा, तुहाडी वजह तो रब कायनात दे दर तक नमाजी हटना नहीं चाहिदा बल्कि नमाजी बनना चाहिदा है। अल्लाह अकबर अल्लाह अगे तुसी नंबर से मेरे पैगंबर ने फरमाया आका फरमांदे ने औ वलदुन सालिहुन यदउ लहु, फरमाया तीस नंबर से बंदा दुनिया ते अपने नेक साल औलाद छड़ जाता है, पर मैं ओ औलाद दुनिया ते जिंदा रहती है जितनी देर तक दुनिया ते अच्छा माल कर दिए रब कायनात दे हां आकर इस्तगफार कर दिए, अपने मां बाप से दुआ दिल ते जावा कर दिए। फरमाया अल्लाह ताला कब्र मदर उस बंदे दे दर्जे बुलंद करता रहता है। ओ हबीब बंदे कौन दा ख्याल करन वाले हो, तुहाडी औलाद तुहाडा सब तो बड़ा अकाउंट है, अपने अकाउंट वाले तवज्जो करो ना। मेरे पैगंबर ने फरमाया फरमाए सुला दी खातर अल्लाह बड़े बड़े लोगों दे दर्जे बुलंद करता है, ये सुला दी वजह तो अल्लाह ताला बड़े बड़े मदा बंदर मुतला कर देता है। हदीस पाक अंदर आता है मेरे और तुसां दे फिरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका फरमांदे ने एक बंदा कब्र अंदर लेटिया हुंदा है, इन्नर रजुल ला तुरफा उदा राजा तू फिल जन्ना। फरमाया अचानक अल्लाह ताला कब्र अंदर उस बंदे दे दर्जा बुलंद कर देंदे ने, अल्लाह उस बंदे दे दर्जे नु बुलंद कर देंदे ने, असाब अंदर कमियां जांदी है, जन्नत दा रस्ता खुल जांदा है। रब्बे कायनात जिस बंदे ते मेहरबानी ते करम नवाजी कर दे ने, ते बंदा अपनी जुबान च बोल करके कहंदा है हदीस दे अल्फाज ने मेरे पैगंबर ने फरमाया फयाकुलू बंदा कहंदा है अन्ना लिहादा अल्लाह सुनया मैं कब्र अंदर लेटिया नमाज नहीं पढ़ सकता, अल्लाह कब्र अंदर कोई नेक अमल नहीं कर सकता, अल्लाह मेहरबानियां ते करम नवाजियां, अल्लाह सोनिया मेरे दर्जे बुलंद करन दी वजह की है? ते मेरा रब बोल करके कहता है अल्लाह फरमांदे ने इस्तिगफारी वाला दिका मेरे बंदे आज तेरा बेटा फजर वक्त मेरे दर से आया है, फजर दियां सुन्नतां पढ़ियां सो ते सुन्नतां दे अण ते मेरे सामने गिड़गिड़ा करके कहंदा है रब्बाना उफिरली वाली वाली दैया, रब्बाना उफिरली वाली वाली दैया। मेरे बंदे तेरा बच्चा दोहर पर मेरे दर से आया, नमाज पढ़ता है, मेरियां हमदा ते सलामा करता है, मेरे सामने रुको ते सजदा
करदा है। नमाज दिया करते मेरे सामने गड़गड़ा करके बार बार कहता है रब्बाना गफिर ली वाली वाली दया, रब्बाना गफिर ली वाली वाली दया। मेरे बंदे तेरा बच्चा असर वक्त मेरे दर पे आया जा करके कहता रब्बाना गफिर ली वाली वाली दया। तेरा बच्चा मगरब वक्त मेरे दर पे आया करके कहता है रब्बाना गफिर ली वाली वाली दया। अल्लाह सोनिया मेरी मां नु बख्श दे, अल्लाह मेरे बाप नु बख्श दे। मेरे बंदे तो अपने बच्चे नु साडे दर दा नमाती ते साडे दर दा पुजारी बना कर के आ गए। तेरा बच्चा बार बार मेरे दर पे आंदा है, बार बार आ करके तरले ते मिलदा करदा है, बार बार आ करके इल्तिजामा लगांदा है रब्बाना गफिर ली वाली वाली दया। जा मेरे बंदे तेरे बच्चे दी दुआ नु मन के तेरे बच्चे दे तरले ते मिलदा दे करके मैं तेरी बख्शिश फरमा दीती। अल्लाह अजाबा नु दूर कर देंदा जे लोगो, अल्लाह रहमतां ते बरकतां दा नुज़ूल फरमा देवेगा। ए ते अस बंदे दी अज़मत ते शान ए जिस बंदे ने अपने बच्चे नु अल्लाह ताला दे दर दा नबादी ते जनाब अल्लाह ताला दे दर दा नबादी बनाया। आओ हुण मैं गल करां ऐसे बंदे दी कि जिस बंदे ने अपने बच्चे नु हाथ ते कुरान ते रब्बे कायनात दे दीन दा खादिम त्यार दीन बना दित्ता। रात दी वक्त अल्लाह मेहरबानी करदा है कब्र दे अंदर, अल्लाह रहमतां दी बारिश करदा है। किस वजह तो औलाद नु रब दे दर दा नबादी बना कर के आ गया है। ए नमाजी दे बाप दी शान है कि जिहदा बेटा मस्जिद दे अंदर आ कर के नमाज पढ़दा है ते रब दरजे बुलंद करदा है। लेकिन मैनू दस ना जिहदा बेटा मसल्ले ते चढ़ के नमाज भी पढ़ांदा पिया होवे, जिहदा बेटा मिंबर ते चढ़ के लोगों नु खुतबे भी देंदा पिया होवे, जिहदा बेटा दीन दी नशवशात बाते सफर भी करदा होवे, जिहदा बेटा कायनात दे लोगो रब्बे कायनात दे दीन दी खातर मारा वे खांदा होवे, रब ओदे बाप दे दर्जे कितने बुलंद करेगा, रब ओदे बाप ते किस कदर मेहरबानियां करेगा, रब किस कदर उस बंदे दे बाप ते करम नवाजियां करेगा। मौलाना अब्दुल मन्नान वज़ीराबादी रहमतुल्लाह के ताला अलैह फरमांदे ने सी चार भाई सां रब्बे कायनात ने मेरे बाप नु चार बेटे अता किते। मेरा बाप कह लगा है मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा, है मेरा बेटा हाफिज़ कुरान बनेगा, है मेरा बेटा जनाब इंजीनियर बनेगा। फरमांदे ने मैं अखा तो नबी ना सा नदर कुछ नहीं सी आंदा, मेरे बाप ने मेनू कमदर समझिया, मेरे बाप ने मेनू हकीर समझिया। ते मेरे अब्बा जान कह लगे ऐ मेरा बेटा अब्दुल मन्नान रब दे दीन दा खादिम बनेगा, हाफिज़ कुरान बनेगा। फरमांदे मेरे बाप दी नीयत चंगी नहीं सी, जेड़े बिल्कुल दुरुस्त बेटे सन उन्हां नू दुनिया वल लगा दित्ता। ते मेरे बारे ख्याल कीता अखां तो नबी ने दुनिया ते की करना, मदरसे अंदर पड़ेगा, मदरसे ते रोटियां खा के पल जाएगा, हाफिज़ कुरान त्यार मदीन बन जाएगा। फरमांदे ने मेरे बाप ने मैनू बड़ा हल्का समझिया, एक मदरसे अंदर दाखिल करवा दिता। अल्लाह आज सारी वेफी कंडीशन है, जड़ा बेटा चंगा होवे उसको जमार अंदर चंगा होए, बॉडी अंदर चंगा होए, असी कहने हैं मेरा बेटा पायलट बनेगा, ऐ मेरा बेटा जनाब फलां इंजीनियर ते वकील बनेगा। लेकिन जड़ा बेचारा मजबूर होवे लत्ता तो ओ किसे को जिस्म दा को उजव मजबूर हो जाए कहने हैं मदरसे अंदर शुरू कर दिता तजवीद पढ़ी, फिर मैं हिफ्ज करना शुरू कर दिता। प्रबंध ने कदम कताया कुरान पाक ने हिफ्ज कर लिया। अल्लाह अकबर अल्लाह फरमाया
फरमाया फिर मैं कुरान हिफ्ज करम तो बाद पैगंबर दा फरमान पढ़ना शुरू कर देता फरमांदन मैं पैगंबर दा फरमान पढ़ता पया पैगंबर दा फरमान पढ़दियां पढ़दियां एक वक्त आया कि मैं बुखारी शरीफ दा भी हाफिज बन गया हाफिजुल हदीस बन गया अल्लाहू अकबर अल्लाह फरमांदे ने कुछ सालों तो बाद मेरे अब्बा जान फौत हो जांदे ने कब्र अंदर चले जांदे ने अल्लाहू अकबर अल्लाह फरमांदे ने करा मैं सुता पे अम्मा जी मेरी ख्वाब अंदर मेरे अब्बा जी आए मैं आख्या अब्बा जी दसो ना रब्बे कायनात ने तुहाडे नाल किंद मामला कीता है रब्बे कायनात ने तुहाडे तुहाडी किस जात मेहमान नवाजी कीती है फरमांदे ने मैं अपने बाप को सवाल कर रिया हां लेकिन मेरी बात मेरे बाप दी जुबान ते जवाब तक नहीं आंदा मैं पूछना चाहना हां लेकिन मेरे अब्बा जान जवाब दे दे नजर नहीं आंदे अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर मेरे अब्बा जान ने बोल कर के आख्या जुबान चू बोले ने बोल करके मेरे बेटा अब्दुल मनाल की पूछना है काश मेरे चार दे चार बेटे नबी ना कुंदे मैं चार हाफ दे कुरान खड़ा देंदा मैं चार अल्लाह ताला दे दीन दा खातम बना देंदा मैं चार आलम दे रब्बे कायनात दे दीन दा खातम बना देंदा अब्बा जी तो सुना गल कीए फरमांदे ने बेटा जिस वक्त तू मुसल्ले ते चढ़ के लोगों नू नमाज पढ़ाना मिंबर ते चढ़ के लोगों नू खुतबा देना है लोगों नू रब्बे कायनात दे कुरान दा तर्जमा पढ़ाना है पैगंबर दा फरमान पढ़ाना है मेरा बेटा मेरा रब तेरा नाम लेकर के कहंदा है ए मेरे बंदे मत समझना मत समझ जिन्ना बेटे हो तू डॉक्टर ते इंजीनियर बना करके ओना दी वजह तो मैं तेरी कब्र नू रोशन ते ठंडा करदा पया वां ए ना समझना जिस औलाद तू दुनिया वल लगा करके आ गया है उस वजह तो मैं मेहरबानी पया करना वा बल्कि मैं तेरे ते मेहरबानी उस वजह तो करदा पया वां जिस बच्चे नू तू कमतर ते हकीर समझ के साडे दीन दा खादिम बना करके आ गया जिस बच्चे नू तू हाफ दे कुरान ते रब्बे कायनात दे दीन दा आलम दीन बना करके आ गया अल्लाहू अकबर ला यरफउ इल्लाहुल लदीन आमनु मिनकुम फल्लदीन उतुल इल्म दरजात अज साडी कंडीशन की है अज साडी हालत की है अल्लाह जानदा है बड़ा नाजुक मसला है बड़ा ही नाजुक मसला है ये तो हाड़ी उला तो हाड़ा काउंट है बिगड़ गई ते तुहाड़ी कबर नु बर्बाद कर देवेगी सुधर जाएगी ते तुहाड़ी कबर नु रोशन कर देवेगी लेकिन मैं ऐसे बाप नु पैगाम देना चाहना वा जेड़ा बाप अपने बेटे दे नाल बैठ करके फिल्मां देखदा है जेड़ा बाप अपने बेटे नाल बैठ करके ड्रामे देखदा है जेड़ा बाप अपनियां बेटियां दे अंदर बैठ करके टीवी जनाब ते एलसीडी देख नमाज़ पढ़ाया कर तेरा बच्चा समझ जाएगा मेरा बाप की कहना चाहता है मेरा बाप कहना चाहता है बेटा मैं कल कब्र अंदर चला जावा ते मेरे वास आ करके दुआ दिल से दम करनिया ने अल्लाहू अकबर विश्वास जी आओ अपनी औलाद का ख्याल करोगे ना इंशाल्लाह ऐ तीन अकाउंट ने अल्लाह जानदा है अगर तुसी इन पे अमल कर लोगे कोई अमल 100 100 हजार मर्तबा यासीना पढ़ लो इस सारे सवाब दे सिर्फ ऐ कोई तीन अमल ने जेड़े नबी पाक अली सलातु सलाम ने सहीह बुखारी शरीफ अंदर मुस्लिम शरीफ अंदर बयान कर दिते ने इना तीन अमल तो इलावा किसी अमल दा सवाब नहीं जे पहुंचदा बच जाओ बिदात तो बच जाओ जुमेरात तो बच जाओ ग्यारह शरीफां तो और बच जाओ जनाब दूसरियां रंगीनियां तो आजा अगर तू चाहना है ना मैं उस औलाद में पैगाम देना चाहूंगा ओए अल्लाह दे बंदिया तू रब दे दर ते आ के पांच वक्त नमाज पढ़दा कोई नहीं मस्जिद दे मौली साहब 5000 और इस वजह तो देना के रब तेरे बाप दी बख्शिश फरमा दे अपने रब वास्ते अपने बाप वास्ते तू ते रब को दुआ करदा कोई नहीं जब बना फिर ली वाले वाले दज्जल की सजा से लगाता कोई नहीं तिन
फिल्मां मेरे पैगंबर दी सलात इस्लाम दी सीरत ते सूरत याद कर इस वास मैं औलाद नूं पैगाम देना चाहंगा अपने बाप बख्श शाह से ऐसे आमार कीजिए जो रब्बे का जो नबी पाक दी सलात इस्लाम ने हदीस मुबारक अंदर बयान कीते ने और मैं वालिदैन नूं भी पैगाम देवांगा अपनी औलाद दी शुरू अंदर ही हिफाजत कीजिए तुहाडा ऐसा अकाउंट है इदी इदी इन तुसी संभाल के रखना है तो हाड़ा है को जाए ना काम हबीब बैंक बड़े परेशान हो यार एक ही बात मेरा पैसा दाया हो मेरा माल दाया हो पैसा दाया हो या दोबारा आ सकता लेकिन बिगड़ जाए कदाद फिर दुरुस्त नहीं हो सकती मौलाना अब्दुल रहीम करीम आसिफ अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं बाप का जनाजा पढ़ान गया उस बाप ने बेटे ने बड़ी तालीम दिलवाई अमेरिका तो वापस आया तो फरमान जिस वक्त सफा अंदर खड़े होना के जनाजा